हेलो मिस्टर शंकर, प्लीज पिक अप द कॉल। शंकर जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। आपके चाहने वाले का कॉल आया है। मिस्टर शंकर, प्लीज पिक अप द कॉल। जितना जल्द हो सके कॉल उठाइए और बात कीजिए। शंकर जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। आप किस काम में व्यस्त हैं शंकर? कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल शंकर जी, कृपया अपना फ़ोन उठाइए।